हम गए थोड़ा सा पौधा में पानी देने के लिए। एक जमाना था कि पहले कोई छींको तो कहता था गॉड ब्लेस यू। वो जमाना गया। ये कोरोना वायरस तो वो जमाना को पता नहीं कहाँ खा गया। तो वो आदमी गुजर रहा था और हम पानी दे रहे थे पौधा में। तो तुम लोगों को बताए थे ना कि हम थोड़ा कभी कभी सौंफ खा लेते हैं तो थोड़ा सा कभी गला में खांसी आ जाता है। तो हम थोड़ा सा ऐसे किए वो आदमी गिरते गिरते बचा। ऐसा भागने के जैसे हुआ कि वो गिर रहा था। तो हम बोले भाई तुम गिरो नहीं, भाई गिरो नहीं, हमको कोरोना नहीं हुआ है भाई, तुम गिरो नहीं, धीरे धीरे जाओ। ऐसा डरा, ऐसा गिर रहा था। तो हम बोले अरे रुको भाई, गिरो मत। तो इतने में तुम्हारे भैया आ गए भीतर से। भैया आके बोले क्या हुआ? तो हम जब बताए उनको तो बोले आज का जमाना में तुम बेहोश हो जाओ तो फिर तो तुमको लोग ऐसा नहीं देखेंगे, लेकिन तुम खांसोगी, छींकोगी तो लोग तुमको समझेंगे तुम भूत हो, प्रेत हो। हम बोले हाँ भाई समझ गए। ये बहुत ही जमाना खराब हो गया है कोरोना की वजह से। खांस भी नहीं सकते, छींक भी नहीं सकते। खांसी आए तो खांसी को अंदर ही ढकेलना पड़ता है। ये क्या जमाना आ गया है भाई, बहुत बुरा जमाना आ गया है। अब तो दुकानदार को बोलो कि थोड़ा सा खांसी का कोई कफ सिरप, वो भी देखता है ऐसे क्या हो गया भाई इसको, हाँ खांस काहे रही है। सबको बोलना पड़ता है भाई, ऐसे भी तो खांसी आ सकता है ना, आ सकता है कि नहीं, कोई समझता ही नहीं है। अच्छा चलो जाने दो। ये लॉकडाउन में ये कोरोना वायरस के चलते इंसान दुखी हो गया है। अच्छा चलो हम तुम लोगों को चुटकुला सुना देते हैं। तो आज का चुटकुला है एक पति अपने पत्नी को बोलता है सुनो जी, तुम ना शादी के पहले बिल्कुल परी लगती थी। तो पत्नी बोलती है अच्छा शादी के पहले हम परी लगते थे? बोलता है पति हाँ शादी के पहले तुम बिल्कुल परी लगती थी। तो पत्नी बोलती है और अब क्या लगते हैं जी? तो पति बोलता है अब लगती हो परिस्थिति। अब लगती हो परिस्थिति। अच्छा दूसरा है एक पति और पत्नी, वो दोनों मुस्लिम कपल थे। हाँ तो पत्नी बोलती है उसका पति का जो बहुत बाल झड़ता था, सर का बाल बहुत झड़ता था। तो पत्नी बोलती है सुनिए जी, अगर आपका ऐसा बाल झड़ता गया ना, ऐसा झड़ने लगा, ऐसा झड़ रहा है तो बहुत जल्द हम आपको तलाक दे देंगे। तो पति बोला क्या बोल रही हो, फिर से बोलो जरा। तो पत्नी बोलती है ऐसा आपका बाल झड़ रहा है ना तो बहुत जल्दी हम आपको तलाक दे देंगे। तो पति बोलता है सच में, और हम लगे थे इन बालों को बचाने में। देखो तो जितना भी चुटकुला है पति पत्नी के ऊपर है, और शादी करने जाओ सबको शादी करना है जीवन में, हाँ। और जितना भी जोक है पति पत्नी के ऊपर, पति डरता है पत्नी से, पत्नी का कोई पत्नी ना हो गई कोई भूत प्रेत हो गई कि सब अपना जान छुड़ाना चाहता है। तो तुम लोग भी जरा देखभाल के शादी करना, ठीक है। ये भाभी का ज्ञान है, देखभाल के शादी करना भाई, शादी भी कोई कम बड़ी जिंदगी नहीं है। देखभाल के शादी करना। अच्छा ठीक है चलो बहुत गप्पे मार लिए, तुम लोग थोड़ा हंस लिए, हंसे कि नहीं? तुम लोग हंसोगे नहीं तो खुश कैसे रहोगे? ये लॉकडाउन में क्या देखो हो रहा है, कितना नंबर बढ़ रहा है, बाहर नहीं जा सकते, बाहर का खाना नहीं खा सकते, लोगों से मिल नहीं सकते, सब कुछ फोन पे ही होता है। तो इंसान थोड़ा दुखी हो जाता है, हम समझते हैं इस बात को, लेकिन खुश रहने का कारण तुमको खुद ढूंढना पड़ेगा, समझे कि नहीं? खुशी का कारण तुमको खुद ही ढूंढना पड़ेगा, वो कैसा भी हो, किसी से बतिया के। अच्छा एक बात बोले, तुम लोग में किसी को भी अगर कोई ऐसा परेशानी है जो तुम लोग भाभी को बताना चाहते हो तो हमको जरूर बताना, हम तुम लोगों से बात करके तुम लोगों का डिप्रेशन दूर कर देंगे। कोई भी ऐसा मदद चाहिए ना कि भाभी ऐसा अच्छा नहीं लग रहा है,
ओके चलो खुश रहो खुश रहो।